कार, बाइक या स्कूटी में अपनी अपनी फ्यूल टैंक कैपेसिटी होती है जो आगे पीछे या फिर साइड में होती है, मगर एरोप्लेन में फ्यूल टैंक कहाँ होता है, आइए जानते हैं। किसी भी वाहन को चलाने के लिए हमें ईंधन की आवश्यकता पड़ती है जो फ्यूल टैंक से मिलती है। हवाई जहाज में लोग ऊपर की तरफ बैठते हैं और सामान नीचे की तरफ होता है। ऐसे में एरोप्लेन काफी ज्यादा भारी हो जाता है और भारी एरोप्लेन को उड़ान के लिए काफी ज्यादा ईंधन की जरूरत पड़ती है, जो कि लगभग उसके पूरे भार का 1/3 हो जाता है। ऐसे में ईंधन को हवाई जहाज के पंख में भरा जाता है ताकि उसका वजन बैलेंस हो सके और कभी इमरजेंसी हो भी जाए तो फ्यूल अपने आप इंजन तक लुढ़क कर भी आसानी से पहुंच सके।